ब्लॉग। गाइस आज का ब्लॉग आई सुकून का नाम सुना है? हाय हाय इतना सुकून। वाह वंडरफुल, क्या हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय मोटो ब्लॉग। गाइस आज का ब्लॉग आई डोंट नो कैसा होने वाला, क्योंकि आज कर रहा हूँ मोटो ब्लॉग और मैं हूँ इससे पलिया वाले रोड पे, संपना से पलिया जाने वाली रोड पे। तो गाइस चलो जाते हैं ब्लॉग को करते हैं कंटिन्यू और ब्लॉग में कंटिन्यू बताने रहना मेरी जान से। गाइस चलते हैं, चलो करते हैं कंटिन्यू। फाइनली गाइस पलिया में एंट्री हो चुकी है मेरी जान। तो गाइस देख सकते हैं पलिया की नज़ारा और खूबसूरती को। चलो गाइस दिखाते हैं पलिया की नज़ारा। देख रहे भाई साहब को रोड ला के जान कर देते हैं पूरा। सुकून का नाम सुना है? हाय हाय इतना सुकून। फाइनली गाइस आप आ चुके हैं भाषा रोड पे और आगे है यहाँ का बस स्टैंड भी दिखाते हैं यहाँ पे। चलिए तो चलते हैं। तो गाइस ये है पलिया का बस स्टेशन जो सबसे बड़ा है। हाय हाय क्या चाल है भाई। तेरा जिससे पड़ गया पाला, अच्छे गलत कर डाला तेरा। नहीं तेरा कोई दोष दोष, तेरा हुस्न ही जबरदस्त दस्त। तो चीज बड़ी है मस्त मस्त, तो चीज बड़ी है। वाह वंडरफुल, क्या नज़ारा है। काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड ऑसम लग रहा है। तो हाँ मेरी जान पहुंच चुके हैं मैलानी के अंदर। जी अगर इस मैलानी में एंटर कर चुके हैं। तो देख सकते हैं मैलानी का नज़ारा। तो चलिए नहीं तुझको कोई होश होश, नहीं तुझको कोई होश होश, उस पर जो बन का जोश जोश। नहीं तेरा नहीं तेरा कोई दोष दोष, मदहोश तू हर वक्त वक्त। तो चीज बड़ी है। तो भाई गाइस अब पहुंच चुके हैं होटल पे कुछ खाते पीते हैं, फिर एनर्जी लेते हैं, फिर चलते हैं आगे के ब्लॉग में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस एक चीज़ दिखाएं आपको, ये देखिए।
प्यारी समझ रही। किसी को ये दिलदार मिलता नहीं, इतनी आसानी से प्यार मिलता नहीं। फाइनली गाइस पहुंच चुके हैं गाड़ी से घर पे। चलिए कैसे खराब होता मशवरा काम का मैंने सोचा है जो तुम भी सोचा करो। शिव जी के भक्तों से पूछो ये मस्ती बड़ी सस्ती है। तो गाइस अभी फाइनली आ चुके हैं लखीमपुर पलिया रोड पे। जी हम सब घर के लिए निकल चुके हैं। चलिए चलते हैं गाइस। जैसा हुस्न छुपाया हर अदा में नूर है आया, साथ मरे और 77 गाया। प्रेम तो रब को क्यों ऐसा बनाया। तेरा जिससे पड़ गया पाला, अच्छे को गलत कर डाला। तेरा नहीं तेरा कोई दोष, दोष तेरा हुस्न ही जबरदस्त दस्त। तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त मस्त। मैं चीज बड़ी हूँ मस्त। नहीं तुझको कोई होश होश, नहीं तुझको कोई होश होश, उस पर जो बन का जोश जोश। नहीं तेरा, नहीं तेरा कोई दोष दोष मदहोश। तू हर वक्त वक्त, तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त मस्त।